नमस्ते प्रणाम। हम आप सबन के छोट भाई इंदल कुशवाहा, जो कि आज बहुत ही दुखी के बात बा कि हमारे गांव के छोटी कुतिया का आज डेथ हो गया है और उसका बच्चे का जो अभी 4 दिन का छोटे छोटे बच्चे हैं और अभी आंख तक उनका नहीं फूटा है और मैं उनका ख्याल रख रहा हूँ। आपसे जो सहयोग बने कृपया कर मुझे सहयोग करे, कृपया एक बच्चे का दूध पिलाने का सहयोग करे। 1-2 रुपए से आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा।